हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर मनीष चौधरी। आज हम बात करते हैं एक बहुत ही सीरियस और एक शॉकिंग टॉपिक के ऊपर कि राजस्थान एंड मध्य प्रदेश के अंदर अभी तक 20 बच्चों की जानें जा चुकी है केवल एक कप सिरप पीने की वजह से। तो ये मौतें कैसे हुई हैं और इसका असली जिम्मेदार कौन है? क्या वो फार्मा कंपनी है जिन्होंने इस कप सिरप को बनाया है? क्या वो ड्रग कंट्रोल अथॉरिटी जिन्होंने इसको काफी सारे टेस्ट होने के बाद भी इसको पब्लिक सप्लाई के लिए अप्रूवल दिया है? क्या एक डॉक्टर जो कि पेशेंट के डिजीज और उसके सिम्टम्स के अकॉर्डिंग एक पेशेंट को प्रिस्क्राइब करता है ड्रग को, क्या वो माँ जो कि डॉक्टर के द्वारा बताई गई है कप सिरप को बच्चे को दे रही है और उसकी वजह से बच्चे की मौत हो रही है? तो इसका असली जिम्मेदार कौन है? तो इस वीडियो के अंदर हम वो डिटेल में जानेंगे। देन आप डिसाइड करके कमेंट करना कि असली जिम्मेदार कौन है। तो पहले मैं आपको बताता हूँ कि कप सिरप पीने की वजह से बच्चों की मौतें कैसे हुई। तो राजस्थान की बात करें तो जो राजस्थान के अंदर जो कफ सिरप सप्लाई में थी उसका मेन कंपोनेंट था डेक्स्ट्रोमेथर्फन। डेक्स्ट्रोमेथर्फन एक मोस्ट कॉमन यूज होने वाला एंटीट्यूसिव कंपोनेंट है जो कि वर्ल्ड वाइड यूज होता है। यदि इसको सही डोज और प्योर फॉर्म में दिया जाए तो एक सेफेस्ट कंपोनेंट है। ठीक है, अब ये वर्क कैसे करता है तो इसको मैं आपको जनरल भाषा में समझाऊं तो जो हमारे ब्रेन में कफ सेंटर होता है ये उसको जाके सप्रेस करता है, जिसकी वजह से हमारे जो कफ होता है उसके सिम्टम्स में हमें रिलीफ मिलता है। लेकिन इसको ओवरडोज के अंदर लिया जाए तो ये क्या है कि हमारे जो कफ सेंटर है उसके साथ साथ अदर सेंटर्स को भी सप्रेस कर सकता है। ठीक है, जैसे रेस्पिरेटरी सेंटर, तो हमें सांस लेने में तकलीफ भी हो सकती है। एंड अब बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश के अंदर जो सप्लाई के अंदर थी वो कफ सिरप वो थी कोल्ड ड्रिफ्ट। एंड कोल्ड ड्रिफ्ट का जो मेन कंपोनेंट थे वो थे पैरासिटामोल, क्लोरफेनरामिन एंड फेनरामिन। तो इसमें जो मोस्टली कंपोनेंट है वो एंटी एलर्जी कंपोनेंट है, मतलब वो जो एलर्जी की वजह से यदि आपको कफ हुआ है तो उसको वो ठीक करते हैं और आपको सिम्टम्स में आपकी जो खांसी आपकी जो कफ है उस वो ठीक हो जाती है। ठीक है, अब बात करते हैं यदि ये सेफेस्ट कंपोनेंट है तो फिर बच्चों की मौतें कैसे हुई? तो ये एक बड़ा सवाल उठता है, तो इसको मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ। तो देखिए, जो कफ सिरप होती है एक हमारा सॉल्यूशन होता है। तो सॉल्यूशन आपने पढ़ा होगा कि इसमें दो कंपोनेंट होते हैं सॉल्यूशन के अंदर, एक सॉल्यूट होता है और एक अपना सॉल्वेंट होता है। ठीक है, तो सॉल्यूट में तो ये सारे कंपोनेंट हो गए अपने डेक्स्ट्रोमेथर्फेन, क्लोरफेनरामिन एंड फेनरामिन। एंड जो सॉल्वेंट होता है उसके अंदर क्या करती है जो फार्मा कंपनीज होती है कफ सिरप की सेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए इसमें काफी सारे एड ऑन करती हैं, जैसे प्रिजर्वेटिव्स हो गए, स्वीटनर्स हो गए। तो ये सारे एड ऑन किए जाते हैं जिसकी वजह से सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है और उसका टेस्ट बढ़ जाता है। लेकिन अभी जो मध्य प्रदेश के अंदर जो कफ सिरप है उसके इन्वेस्टिगेशन में पाया गया है कि इसके अंदर जो सॉल्वेंट है वो डीईजी पाया गया है, मतलब डी डाइथाइलिन ग्लाइकोल, जो कि एक इंडस्ट्रियल और एक मोस्ट टॉक्सिक कंपोनेंट है, सॉल्वेंट है, जो कि मोस्ट कॉमनली यूज होता है अपने पेंट्स के अंदर एंड एंटी फ्रीज कंपोनेंट की तरह। एंड ठीक है, ब्रेक ऑयल्स में तो यहाँ पे ये सॉल्वेंट यूज होता है। इसकी टॉक्सिसिटी से क्या होता है कि रीनल फेलियर हो सकता है, ब्रेन डैमेज हो सकता है। तो इसका आपने रिजल्ट देखा ही होगा कि बच्चों की मध्य प्रदेश के अंदर जो बच्चों की मौत हुई है वो किडनी फेलियर की वजह से हुई है अभी। एंड जो डीईजी की जो परमिसेबल अमाउंट है डब्ल्यूएचओ के अकॉर्डिंग वो है ओनली 0.1%। ठीक है, मतलब आपके 100 ml की सिरप के अंदर ओनली 0.1 ग्राम ही आपके डीईजी होना चाहिए। ठीक है, लेकिन जो इन्वेस्टिगेशन मध्य प्रदेश में पाया गया है उसमें जो सॉल्वेंट की मात्रा है, मतलब डाइथाइलिन ग्लाइकोल की मात्रा है वो है 46 से 48% के अराउंड पाई गई है, जो कि 400x 500x है जो कि परमिसेबल अमाउंट है उससे। ठीक है, तो ये बहुत ही टॉक्सिक और एक बहुत ही लीथल अमाउंट है जिसकी वजह से बच्चों की मौतें हुई हैं। लेकिन जो फार्मा कंपनियों को सॉल्वेंट यूज करने के लिए रिकमेंड किया जाता है वो है ग्लिसरीन, क्योंकि ये अदर जो सॉल्वेंट है उनसे ज्यादा सेफर है। ठीक है, तो लेकिन अभी यहाँ पे डीईजी पाया गया वो भी बहुत ही ज्यादा अमाउंट में, तो कहीं ना कहीं इसमें अडल्ट्रेशन हुआ है या फिर कंटामिनेशन मान सकते हो आप। तो कहीं ना कहीं इसमें गलती हुई है। लेकिन अब उस गलती की सजा मध्य प्रदेश के अंदर बात करें तो वहां पे एक डॉक्टर को अरेस्ट कर लिया गया है जो कि ना ही इस ड्रग को बनाते हैं और जिन्होंने बनाया है उन पे अभी तक कोई भी एक्शन नहीं लिया गया है। तो ये कहीं ना कहीं एक गवर्नमेंट पे हमारा क्वेश्चन उठता है। एंड अब बात करते हैं कि सिस्टम का फेलियर कैसे हुआ यहाँ पे। तो देखिए, जो दोनों ही स्टेट के अंदर जो कफ सिरप थी वो गवर्नमेंट सप्लाई के अंदर थी, कोई ब्रांडेड दवा नहीं थी। ठीक है, तो अब राजस्थान की बात करें तो जो राजस्थान के अंदर जो डेक्स्ट्रोमेथर्फेन जो कफ सिरप थी उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी फार्मा कंपनी थी वो थी केसेंट फार्मा। केसेंट फार्मा की बात करें तो इसको काफी बार ब्लैकलिस्ट किया जा चुका है क्योंकि इसके द्वारा जो मैन्युफैक्चर की गई जो ड्रग्स हैं वो क्वालिटी स्टैंडर्ड्स में फेल हो रही थी। ठीक है, इसकी वजह से काफी बार ब्लैकलिस्ट किया गया। तो क्वेश्चन ये उठता है कि इतनी बार ब्लैकलिस्ट किए जाने के बाद भी इसको क्यों आपने लाइसेंस दिया एंड क्यों इसको टेंडर दिया गया इस ड्रग के लिए। एंड अब बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश के अंदर जो कोल्ड ड्रिफ्ट है कफ सिरप है उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है वो थी सेरेसन फार्मा, जो कि तमिलनाडु के अंदर अपनी कफ सिरप को मैन्युफैक्चर कर रही है। तो वहां पे भी जैसे बच्चों की कफ सिरप पीने की वजह से तबीयत खराब होना स्टार्ट हुई तो वहां की तमिलनाडु जो गवर्नमेंट थी उन्होंने 1 अक्टूबर को उस पर बैन लगा दिया था। लेकिन मध्य प्रदेश के अंदर अराउंड 4 अक्टूबर के अराउंड वहां पे बैन किया गया है कि कफ सिरप को।
तो इस टाइम पीरियड के अंदर भी जो कफ सिरप थी वो सप्लाई के अंदर रही, तो उसका हम अभी रिजल्ट हम देख रहे हैं कि डे बाय डे कफ सिरप पीने की वजह से बच्चों की मौतें बढ़ती जा रही हैं। यहाँ पे गवर्नमेंट को उसी टाइम पे जब बच्चों की स्टार्टिंग में 1-2 केस आए थे, उसी टाइम पे इसको स्ट्रिक्टली बैन किया जाना चाहिए था। और देखे तो ये पहली बार नहीं है कि कफ सिरप पीने की वजह से बच्चों की मौत हुई है, इंडिया में नहीं हुई है। आप वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड के अंदर जैसे अफ्रीका में भी काफी सारे बच्चों की मौत हुई थी, और वो भी कफ सिरप पीने की वजह से। और बाद में पाया गया कि जो कफ सिरप थी वो फार्मा कंपनी, जो इंडियन फार्मा कंपनी है, उन्हीं के द्वारा मैन्युफैक्चर की गई थी। ऐसे ही आपका जो उज्बेकिस्तान है उसी के अंदर भी काफी सारे बच्चों की मौतें हुई थी, एंड उन सभी के अंदर पाया गया कि जो कफ सिरप थी वो इंडियन फार्मा कंपनियों के द्वारा बनाई गई थी। तो क्वेश्चन यही उठता है कि इतने सारे मतलब केसेस आ चुके हैं आपको वर्ल्ड में भी, वर्ल्ड के केस भी आ चुके हैं आपके पास, आपके इंडिया के केस भी हैं, तो उसके बाद भी आप एक जो फार्मा कंपनी है उनके ऊपर स्ट्रिक्टली एक्शन लें, एंड उनको अप्रूवल एक बहुत ही मतलब उसकी जो टेस्ट की प्रक्रिया है उसको अप्रूवल देने की, उसको अच्छे से बनाया जाए। तो ये सारी डिटेल है ये कफ सिरप के बारे में। और वीडियो के एंड में मैं यही कहना चाहूंगा कि गवर्नमेंट को जो कि इस मैन्युफैक्चरिंग और ये जो अप्रूवल के इसके प्रोसेस में इन्वॉल्व ही नहीं है, जैसे कि डॉक्टर जो कि पेशेंट को डिजीज और उसके सिम्टम्स के अकॉर्डिंगली उसको प्रिस्क्राइब किया, उनको उसके बारे में पता ही नहीं है कि इसके अंदर अडल्ट्रेंट या फिर कोई कंटामिनेशन किया गया है, कंटामिनेशन हुआ है, तो उनको बिना वजह से गवर्नमेंट ने अरेस्ट करके उनको जेल में डाल दिया गया है, जो कि ऐसा नहीं करना चाहिए था। जो कि मेन कल्प्रिट हैं जिन्होंने मैन्युफैक्चर, जो फार्मा कंपनी है जिसने मैन्युफैक्चर किया है उस कफ सिरप को, ड्रग कंट्रोल अथॉरिटी है जिन्होंने उसको अप्रूवल दिया है, तो उन पर स्ट्रिक्टली एक्शन होना चाहिए। तो आपको क्या लगता है कि असली कल्प्रिट कौन है इसका? आप कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं। सो थैंक यू, एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।